तब चारुवाक बोले। रिटन बाय मदन मोहन तरुण एंड रेड बाय मदन मोहन तरुण। तब चारुवाक बोले, मदन मोहन तरुण द्वारा लिखित एवं पठित। भाग 4। धिक्कार है धिक्कार रे सागर, तू नहीं जन है न तू पारावार है, कहा चारुवाक ने। लगता तू मुझे देवताओं का दलाल है। मैं वेते निहता पूर्व मेवा, मेरे द्वारा पहले ही मारे जा चुके हैं। यानी तू देवताओं की ही बातें दोहराता है, यानी आदमी को देवता का भोजन बतलाता है। युद्ध से पहले ही तू अपना पक्ष गवाता है, अपने अस्तित्व को भूखे अस्त्रों का भोजन बतलाता है। अरे निर्लज्ज, विराट मगरमच्छों, नागों, महाराट नगराजों, अनंत संस्कृतियों, सभ्यताओं का घर है तू। अटल है, अलंघ्य है, दुर्निवार अथाह है तू। सबकी गहराई विशालता का प्रतिमान है तू। फिर भी तुझे मथा गया, एक कंकड़ सा पहाड़ तोड़ गया तेरी पोर पोर। एक अदना सा सांप मर्दित कर गए पांवों से तुझे विलासी देवता। कबंध यानी तेरी विशालता को मथ गई चींटियों की जमात। अरे नीचाशय, हर पल तू मथा जाता है, फिर भी उन्हीं पांवों के भजन गाता है। निपोड़ता है आशीर्वाद की आशा में खीसें। कलंकित अपमानित हो कबंधों तक के सामने गिड़गिड़ाता है। तू ऐसा सच है जो झूठ से भी हीन है, गरिमा से विहीन, नीचाशय है, दीन है। अरे क्लीब, लक्ष्य क्या खरीदा हुआ लड्डू है जिसे तू यों ही गपागप खाएगा? ऐसे ही छुपा हुआ अपनी ही देह में सहमता सिकुड़ता हुआ भूखे स्मशानों के जंगल में अपना स्वत्व पाएगा? याद रहे, लक्ष्य नहीं पाए जाते मात्र पांवों से, लक्ष्य नहीं देखे जाते मात्र आंखों से, लक्ष्य नहीं तैरा जाता मात्र बाहों से। लक्ष्य संकल्प है जो प्राणों में जागता है। स्वप्न जब सच में लेता है अंगड़ाइयां, संकल्प जब जागता है प्राणों में, रक्त का उफान जब बदल जाता है अपरिहार्य आंधी में, जब पक्षी की आंख की पुतली छोड़कर कुछ भी नहीं सूझता अर्जुन को, तब पाया जाता है लक्ष्य। सांप खुद बन जाते हैं सवारी और फणों की छाया में संपन्न होती है यात्रा। जब तक तू अपने प्राणों में नहीं जागेगा, जब तक तू नहीं भरेगा उड़ान अपने ज्वारों में, जब तक तू नहीं कंपाएगा आकाश अपनी चिक्खाड़ों से, जब तक तू स्वर्ग को नहीं मथेगा, जब तक तू छीन कर नहीं लाएगा अपना सर्वस्व, तब तक तू जीवित है मगर तिल तिल मरेगा। जो हो चाहे जितना भी ऊंचा तू, जब तक है मथा हुआ, तू तिल तिल गलेगा। चैन नहीं लेने देगा तेरा मथा हुआ रोम रोम। तू कहां जिएगा, तू कहां मरेगा। कल्पना का सच मत खो जिससे पक्षी भी पी जाता है समुद्र। यदि संकल्प हो, वानर भी भरते हैं उड़ान, हाथों में उठा लाते हैं पहाड़। कल्पना का सच शून्य में खींची गई रेखा है, जिस पर ईंट ईंट चूना गारा जोड़ आदमी ने नक्षत्रों के भी पार अपना लक्ष्य देखा है। अपनी उत्तान ग्रीवा की ऊंचाइयों पर, अपने मस्तिष्क की सच्चाइयों पर मत प्रतिष्ठित कर देवताओं के पांवों की धूल। पानी की प्रखर धारा के लिए एक सूखा पत्ता भी कभी कभी बाधक होता है।
असह्य होता है नाग के सम्मान को एक तृण का स्पर्श भी। अपनी ऊंचाइयों पर मत स्वीकार किसी के आशीर्वादों की छाया। धूप में तप जी, सूर्य की आग में तेज के गौरव को हरती है दक्षिणा। दूसरों की मुस्कान पर अपनी गरिमा को मत तोल। याद रख, स्वर्ग देवताओं की पैतृक संपत्ति नहीं, हमारा ही छीना हुआ घर है। वह अराजकता की आकस्मिक विजय है, वह हमारा सबसे अपमानित प्रहर है। स्वर्ग नहीं है बधिकों का सनातन निवास, नहीं है वह भूखे अस्त्रों का आमोद गृह। वह है आदमी का सबसे शानदार स्वप्न, वह उसी की खोज का सर्व संपन्न बेहतर संसार है। किंतु दुर्भाग्य है, देवताओं की कृपा से आज वह आदमी का भूखा स्मशान है। रे सागर जाग, अपने समस्त संकल्पों के केंद्र में जाग। मथ दे आकाश अपना हारा हुआ स्वत्व, अपना पदमर्दित गौरव। वापिस ला, वापिस ला, वापिस ला। ला अपना उच्च श्रवा, ला अपना ऐरावत, ला अपनी लक्ष्मी, ला अपनी कामधेनु, ला अपना चंद्रमा, ला अपना अमृत, ला अपना विष, ताकि मुझे याद रहे अपने फण को, अपनी फुफकार की पुण्य खोज, फुफकार की पुण्य खो चुके हैं देवता, अपने ही विधाता का गौरव मत कर। याद रख, स्मशान पूज्य नहीं होते, क्योंकि वहां मौत का अंधेरा है, क्योंकि वह खूंखार पिशाचों का डेरा है। नहीं होती श्लाघ्य वे ऊंचाइयां जो खड़ी होती हैं मुर्दों के ढेर पर। वह आशीर्वाद अपमान है अपनी सत्ता का, जहां अपना सिर खोए बिना प्रवेश नहीं मिलता। तब चारवाक ने अपना हाथ रखा समुद्र की पीठ पर प्यार से, हल्के थपथपा कर बोले चारवाक उद्घोष के स्वर में, आए जन समुद्र मेरे साथ आए, आज से हम धारण करें अपना सूर्य। अपनी पहचान पाएं। चारवाक और कोई अलग सत्ता नहीं बंधु, वह तुम्हारा स्वत्व है। तुम्हारी ही कुक्ष से तुम्हारा जन्म है, वह तेरी जागृत पहचान, तेरा दर्प है। उत्तान ग्रीवा है, संकल्प है, विवेक का बल है, जागृत संबोधि है, चेतना है, तुम्हारी तपस्या का फल है। चारवाक फिर बोले, सुनो समुद्र, सिर्फ तुम एक बार गर्जन करो, शब्दों के धनुष पर संकल्प को टंकारो। एक बार, सिर्फ एक बार जरा देवता को ललकारो। सुनो समुद्र, सनातन सत्य है यह जो दूसरों को मथ कर खाता है, उसका स्वत्व शेष नहीं रह जाता है। इन खोखली आकृतियों को झिंझोड़ो, उसका आसमानी महल तोड़ो। एक बार, सिर्फ एक बार अपने उत्कर्ष में प्राणों के समग्र संकल्प से तू आसमान को हिला दे, देवता को अपनी जागृति का एहसास दिला दे। अगर मारा गया तो अब तक जिया कब तू, अगर जिंदा रहा तो मरेगा नहीं। प्रियवर, अंधविश्वासों की हदों तक समर्थन छल है, यही देवताओं या पिशाचों का बल है। हर प्रतिष्ठित मूर्ति की परीक्षा करो, बहुत संभव है वही हो पिशाचों का घर। हम जिसे समझते हो फूलों का बगीचा, संभव है वही हो स्मशान का सफर। कोई भी निष्कर्ष अंतिम नहीं होता बंधु, नहीं ढोकर चलता है हर कहीं अपने कंधों पर आदमी रास्ता। कुछ भी सनातन नहीं, कुछ भी नहीं पूर्ण। प्रतिफल सजगता से खुद को भी जांचो, जितना भी हो कोई श्रद्धा का पात्र, भूलो मत उसको भी आग में आंचो। जहां भी ऊंचाई वर्जित हो, समझो वहां है कोई पिशाच,
कोई देवता या है कोई उसका दलाल। जहां भी आकाश छोटा पड़े तुम्हारी उड़ान से, समझ लो जरूर छुपा है कोई भूखा स्मशान। प्रियवर, कोई भी इतना ऊंचा नहीं होता कि हर दूसरी चीज छोटी हो जाए। कोई भी चरण इतना पूज्य नहीं होता कि तुम्हारा सिर उसका रास्ता बने। प्रियवर, आदमी को अगर जीना है तो ढूंढते रहना होगा इससे भी बेहतर जीने लायक दुनिया, जहां न होगा देवता, न होगा पिशाच, न होगा कबंध, न होगा भूखा स्मशान। अचानक समुद्र का रोम रोम लहराया, गूंज उठा ज्वार ज्वार। लक्ष लक्ष शंखों के निनाद से गहरे अंधेरों में सूरज उतर आया। कबंधों में फूट पड़े शीर्ष, पृथ्वी के रोम रोम में अंकुर उगाया। चारवाक फिर बोले, खबरदार, देवता इतनी जल्दी नहीं मरता बंधु। हो सकता है वह जन्म ले रहा हो कहीं तुम्हारे ही अंधेरों में, सूर्य के सुरक्षित अंधेरों में। पनपते रहते हैं देवताओं के कीटाणु। सूर्य को मत समझो अंतिम सवेरा, इस उपलब्धि को मत समझो अंतिम पड़ाव। यह युद्ध अंतिम नहीं है बंधु। सुनो समुद्र, गर्जन जारी रहे, जितना भी दम हो आकाश से टकराओ। करो अपनी ग्रीवा का हस्ताक्षर अनछुई ऊंचाइयों, अदेखी दिशाओं की संभावनाओं की। जन समुद्र सर्जन है, स्वप्न है, जीवन है बंधु, मंथन की सामग्री नहीं। प्राणों की गहराइयों से फूट पड़ो, एक एक ज्वार में ब्रह्मांड की तरह ऊर्ध्वमुखी हो आकाश की ओर। बोलो बोलो, चुनौती भरे स्वर में ललकार कर बोलो आकाश को, देवताओं के विलास को। हमें आपका आशीर्वाद नहीं चाहिए, हमें आपका आशीर्वाद नहीं चाहिए। आओ बंधु आओ, ग्रहण करो अपना समुद्र, अपना चारवाक। अपने सिर से हर टकराती ऊंचाई को तोड़ो, अपनी उड़ान की सीमाओं से टकराओ, अपने को अनंत संभावनाओं से जोड़ो, ताकि संकल्प पूरा हो इससे भी बेहतर और इससे भी बेहतर संसार की खोज का, जहां जी सके आदमी और भी आदमी के लायक जीवन। एक क्षण रुककर पूरे ज्वारिल संसार को समेटते हुए अपनी दृष्टि के विराट विस्तार में चारवाक फिर बोले, पढ़ो अपने समय के इस सबसे तेजस्वी अग्निमय हस्ताक्षर को। मनुष्य की सर्वाधिक उत्तान ग्रीवा की गरिमा से निःसृत इस महाकाव्य को प्राप्त करो। बार बार इस धधकती अग्नि के महासागर में अपना चारु वाकत्व, बार बार मनुष्य के इस महातेजस चुनौती भरे अग्नि ध्वज पर सुदृढ़ करो अपनी पकड़। जहां भी हो, जैसे भी हो मनुवंशी या इस रेखांकित जाति प्रजाति से परे प्राणवान सत्ताएं, युद्ध जारी रहे। और भी बेहतर, और भी जीने योग्य दुनिया की खोज का। याद रखो बंधु, अधूरी रहेगी उस काल पुरुष की यात्रा। झूठा होगा वह इतिहास जो अनदेखा करेगा इस महाकाव्य को, यानी आदमी के सबसे तेजस्वी संकल्प को। और यह कहकर उतर आए चारवाक जन महासागर में ज्वार से। दृष्टि के धनुष पर सध गए तीर से पांव संकल्पों के। यही थी वह जय यात्रा जिसके लिए आदमी जीता है। अग्नि की धधकती आंधियों में, रक्त के उफनते महासागरों में। यानी हर कहीं, हर हालत में और भी बेहतर जीने लायक दुनिया की खोज का युद्ध लड़ता हुआ। समाप्त।